बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। अच्छा, मेरे पास एक प्रिंटर है HP 2055, थोड़ा सा पुराना मॉडल है। इसका बेसिक प्रॉब्लम ये है कि जब इस प्रिंटर को ऑन करें जब ये प्रिंटर नशराइज होकर सिस्टम से प्रिंट दें, तो ये जब प्रिंट निकालता है तो इसकी अजीब सी फ्यूज़र वाली साइड से एक आवाज़ है जो काफ़ी शोर करती है। यानी कि बहुत ज़्यादा शोर होता है जब प्रिंटर नशलाइज होता है या फिर प्रिंटिंग जब निकाल रहा हो, तो उस वक्त फ्यूज़र के ऊपर जब लोड पड़ता है तो ये बहुत ज़्यादा शोर करता है। तो इसकी शोर करने की क्या वजूहत है वो मैं अभी आपके साथ शेयर करूँगा। बेसिकली जो इसका मैंने अभी इसकी एक साइड वो ऑलरेडी पहले ओपन करके रखी हुई है। ये बेसिकली हमारे फ्यूज़र की सेटिंग है गियर्स की। इसका एक ये गियर है, इसके बाद इसका एक ये गियर है, और ये बेसिकली प्रेशर रोलर का गियर है। और इस प्रेशर रोलर उसके बाद ये ऊपर गियर की ये अलग से सेटिंग है। बेसिकली इन सारे गियर्स को सारे गियर की जो मूवमेंट है, इसकी मूवमेंट ये अगर आप देखें, इस फ्यूज़र के नीचे एक छोटा सा गियर और लगा हुआ है, ये वाला। मैं ये भी आपको दिखाऊंगा कि ये गियर डैमेज है। इसके जो गियर के ये जो ऊपर ये आपके ये छोटे छोटे पॉइंट देख रहे हैं, इस गियर के नीचे वाले जो ये नीचे वाला गियर है, इसके गियर के कुछ लॉक हैं वो टूटे हुए हैं। तो जिसकी वजह से इसका, अभी मैं इसका गियर को निकालता हूँ तो मैं भी आपको दिखाता हूँ कि कहाँ से ये इसके लॉक टूटे हुए हैं। अगर आप ये चेक करें तो उसका ये देखें, इसका ये 2 लॉक टूटे हुए हैं, जिसकी वजह से जब ये गियर फ्यूज़र को और ऊपर तमाम गियर को जब ये मूव कराता है तो ये फ्यूज़र के गियर के ऊपर से ये स्लिप हो जाता है, जिसकी वजह से आपका जो प्रिंटर है काफ़ी ज़्यादा शोर करता है। तो मैं बेसिकली आज इस गियर को चेंज करूँगा कि इस गियर को चेंज कैसे किया जाता है। बिल्कुल सिंपल सा है। तो ये गियर बेसिकली यही गियर है जो इन तमाम ऊपर गियर्स को मूव करता है, जिसमें आपका इंक्लूड प्रेशर रोलर को जो मूव करता है, और इसके अलावा जो आपके टेफ्लॉन स्लीव को मूव करता है वो गियर। बेसिकली सारे गियर्स के बाद ये गियर आपके ऊपर सारे गियर्स की मूवमेंट, सारे गियर की जो मूवमेंट है उसका दारोमदार इस गियर पे है। और इस गियर के 3 से 4 पॉइंट टूटे हुए हैं, जिसकी वजह से ये ऊपर वाले गियर्स को प्रॉपर घुमा नहीं पाता, जिसकी वजह से आपका प्रिंटर नशलाइज होने में भी शोर करता है और प्रिंटिंग निकालते वक्त भी बहुत ज़्यादा शोर करता है, बहुत ही ज़्यादा आवाज़ है। अच्छा, इसके ये गेट भी सारे निकाले, इसके ये बारी बारी। जो वायर है इनको अलग कर लूँ।
ये इसके सारे गियर्स की सेटिंग है। स्प्लेंडर के जितने भी सारे गियर्स हैं वो इस साइड पर मेंशन है। मैं भी ये सारे गियर्स की जो फिटिंग है वो उसको खोलूँगा। बेसिकली हमारा जो गियर डैमेज है वो ये वाला। ये मैंने गियर अब इसका चेंज किया है, ये वाला। ये बेसिकली आपका फ्यूजर यूनिट को मूव करता है ये गियर। देखो जब ये गियर मूव होगा तो ये खुद ब खुद ऑटोमेटिकली बैक प्रेशर रोलर को मूव करने के लिए ये इस तरह।
फ्यूजर गियर है। इसके गियर का लॉक है। तो अभी मैं प्रिंटर को ऑन करूँगा तो अगर आप अभी इसकी आवाज़ चेक करो तो इसकी आवाज़ बिल्कुल स्मूथ हो गई है। अभी मैं यहाँ से इसको टेस्ट पेज दूँगा। ये इसका टेस्ट पेज आ गया और इसकी आवाज़ बिल्कुल स्मूथ हो चुकी है। अभी किसी किस्म का कोई शोर नहीं है। तो बेसिकली प्रॉब्लम इसका यही था कि इसका ये वाला जो गियर है, ये वाला जो इस फ्यूजर गियर के नीचे वाला गियर है, जो बेसिकली इन सब को मूव करता है। आपको चेक भी करवा। तो प्रॉब्लम सिर्फ इस गियर का था जो मैंने रिप्लेस किया आपके सामने, तो आवाज़ बिल्कुल स्मूथ हो गई। तो ये मेरी थी वीडियो आज की। प्रिंटर का मॉडल है 2055। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।